हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे चैनल आर के कार लास्ट में फिर से। तो दोस्तों देखो, प्रॉब्लम छोटी सी है, बहुत ही छोटी सी है, जो नॉर्मल है। अभी के टाइम सर्दियों में बहुत ज़्यादा गाड़ियों में आ रही है, क्योंकि मैं खुद ये मान के चलो लोगों को बहुत सारी गाड़ियों की ठीक कर चुका हूँ। तो ये प्रॉब्लम है यानी कि बेल्ट के चूचाने की। जैसे कि देखो मैं बता देता हूँ आपको। देखो गाड़ी स्टार्ट करते हैं, ये गाड़ी स्टार्ट है ना। अब गाड़ी में देखो रेस दे रहा हूँ, कोई आवाज़ नहीं, देखो है ना। लेकिन जैसे ही मैं इसकी लाइट ऑन करता हूँ, देखो मीटर में भी दिख जाएगी लाइट ऑन, ये अपन ने इसकी लाइट ऑन कर दी है ना। अब जैसे हेडलाइट ऑन करते हैं और जब रेस देते हैं तो इसमें देखो चूचाट की आवाज़ आती है। देखो दिखाता हूँ, ये देखो। अब जैसे हेडलाइट बंद करूँगा ना, बंद हो जाएगी आवाज़, देखना आप। ये हेडलाइट बंद, अब रेस देखो नहीं आ रही, देखो बिल्कुल नहीं आई। तो मैं दिखा देता हूँ, देखो ये कहाँ से होती है और आप घर पर ही किस तरीके से सोल्यूशन कर सकते हैं। तो दिखा देता हूँ। तो देखो दोस्तों, छोटा सा वीडियो है, लेकिन मैं इसीलिए बता रहा हूँ ताकि आप लोग के साथ होए। तो देखो मेरे आसपास के लोग तो मेरे पास आ जाते हैं, तो मैं कर देता हूँ उनको। और यह काम एक नॉर्मल है, 2 मिनट का काम है सिर्फ। तो देखो अब गाड़ी स्टार्ट में रेस देता हूँ, देखो बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि मैंने हेडलाइट बंद कर रखी है। अब जैसे अल्टरनेटर के ऊपर लोड पड़ेगा, जैसे मैं लाइट ऑन करता हूँ, देखो ये लाइट ऑन। अब देखो ये देखो, यानी कि ये चूचाने का सिस्टम चालू। एक बार ही चूचा है इसकी बार तो, पर ये भाई का बहुत ज़्यादा चूचाती है। ये देखो, यानी ये लाइट बंद की और ये लाइट चालू की और तुरंत चूचाएगी, देखना। मैं एक्सीलेटर भी दिखा देता हूँ, ये देखो, ये देखो, ये देखो। अब ये लाइट बंद करके रेस दे देना अपन, तो बिल्कुल भी नहीं चुता रही है, देखो। अब लाइट ऑन करती है ही, देखना अब, ये देखो, ये देखो। अब इस चीज़ से लोग बाग बहुत परेशान हो जाए। तो देखो ये आवाज़ किस चीज़ की आती है, मैं दिखाऊँ। देखो भाई ने बेल्ट भी नहीं डाला रखी है, आपको हल्का सा बेल्ट पे नंबर दिखा देता हूँ। देखो अभी हाल ही में डलाई है, देखो। लेकिन इसमें प्रॉब्लम क्या है, देखो ये बेल्ट है ना हल्की सी लूज है, देखो ज़्यादा लूज है, मतलब ये देखो जंप दिखा देता हूँ, ये देखो। तो ये आपको घर पे कैसे सॉल्यूशन करना है, देखो ये 12 नंबर पाना लेना है और इस नट को खोलना है सिर्फ। देखो मारुति ओमनी में सभी गाड़ियों में यही है। अभी सर्दियों में क्या, कई तो बेल्ट हार्ड होने की वजह से भी चूचा रही है। अब ये जितना इसका है ना, जितना इसमें लगा हुआ है, देखो इस साइड में कोई भी यानी राड, जैसे मैं पेच कर ले रहा हूँ, तो देखो हल्का सा यूँ दबाया, तो उधर आकर थोड़ी ताकत लगा लेना। देखो यूँ हल्का सा यूँ दबाना है, बस हल्का सा। एक सेकंड, लोग खोल देता हूँ भाई का। तो देखो दोस्तों, इसको यहाँ पे लिया और हल्का सा खींचना, बस इससे ज़्यादा नहीं खिंचवाना। मतलब ये देख लेना निशान हल्का सा यानी खिंच जाना चाहिए, बेल्ट टाइट हो जानी चाहिए। देखो यूँ जंप करके देखनी, मामूली सा जंप रहना चाहिए, ये नहीं बिल्कुल ही ज़्यादा जंप है। देखो हल्का सा जंप है और इसी जगह पे इस नट को टाइट कर देना है। ये देखो, ये जैसे मैं कर रहा हूँ, क्योंकि सर्दियों में बहुत ज़्यादा आती है प्रॉब्लम, बहुत ज़्यादा। ये देखो अब ये ख़त्म, बस छोड़ दो। अब चाहे आप इसकी लाइट ऑन करो चाहे ऑफ रखो, ये देखो ये गाड़ी स्टार्ट और ये लाइट ऑफ, देखो ऑफ है तब भी कोई आवाज़ नहीं। ऑन कर दूंगा, देखो ये लाइट ऑन, फिर भी कोई आवाज़ नहीं। ये देखो चाहे कितनी बार ऑफ कर लो और ऑन कर लो, कोई आवाज़ नहीं। ये देखो, ये देखो लाइट ऑन है, ये देखो ये बंद और ये ऑन, और एक्सीलेटर देता हूँ, देखो ये देखो। ये छोटी सी चीज़ है दोस्तों, लेकिन ये क्या काफ़ी परेशान कर देती है। अगर आपके साथ है तो आप लोग इसी तरीके से यानी अपनी गाड़ी की ये चूचाट की जो आवाज़ है बंद कर सकते हैं, क्योंकि बहुत इरिटेट करती है आवाज़, और सर्दियों में और बरसात में सबसे ज़्यादा आती है। तो ध्यान रखो, अगर ऐसा कुछ भी आपके साथ हो तो इस तरीके से अपनी बेल्ट को टाइट कर लो, या फिर बेल्ट देख लो बेल्ट ख़राब तो नहीं है, बेल्ट चेंज कर दो। तो आई होप वीडियो आपको पसंद आई होगी और ये नॉलेज आपको अच्छी लगी होगी, क्योंकि मेरे को बहुत सारी कंप्लेंट थी, इसलिए मैंने भी वीडियो बनाकर डाल दी ताकि वो लोगों के साथ भी हो तो वो खुद कर सकें। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग वीडियो। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, जो ऐसी कोई ना कोई बेहतरीन मैकेनिकल नॉलेज होगी जो पब्लिक प्रॉफिट की होगी। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू सो मच। तो दोस्तों, जैसे कि आप लोगों ने वीडियो में देखा कि बेल्ट किस तरीके से आवाज़ करते हैं और किस तरीके से इसकी आवाज़ बंद होती है। तो दोस्तों ये वीडियो देखो मैंने इसलिए बनाया है ताकि आप लोगों को इन छोटी छोटी चीज़ों के लिए बार बार में परेशान ना होना पड़े और मैकेनिक के जाना ना पड़े। आप खुद यानी ये मान के चलो, अगर आपकी रास्ते में आवाज़ कर गई है ना, तो आप कोई भी पिंचर वाले के से 12 नंबर पाना लेकर आप खुद अपनी बेल्ट को टाइट करो और अपनी बेल्ट की आवाज़ दूर करो।
और देखो इको में भी इसी तरीके से टाइट होती है, मारुति ओमनी में भी इसी तरीके से टाइट होती है। बहुत सी गाड़ियों में इसी तरीके का मेथड यूज में आता है जिससे टाइट होती हैं। कई गाड़ियाँ आती हैं जिनमें ऑटोमेटिक एडजस्टर आता है जिससे टाइट होती हैं, तो उसमें तो यह बेल्ट ही ख़राब होती है तो ये आवाज़ करती है। तो ये वीडियो बनाने का मकसद यही था ताकि आप लोगों को इन चीज़ों के बारे में पता रहे, आपको नॉलेज रहे, आपसे कोई भी फालतू चीज़ ना हो आपके साथ। तो आई होप वीडियो आपको पसंद आई हो और वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों, क्योंकि ऐसी वीडियो जो मैकेनिकल होती है और जो पब्लिक प्रॉफिट की होती है, जिसमें मैकेनिकल पब्लिक के लिए नॉलेज होती है, मैं अपने चैनल पर डालता रहता हूँ, जिससे पब्लिक का फ़ायदा होता रहता है। और अगर आपको कोई परेशानी है, आपकी गाड़ी में कोई प्रॉब्लम है, तो आप मुझे कमेंट करो, मैं अपने नंबर दूंगा और आपको अच्छा से अच्छा सजेशन दूंगा। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग वीडियो। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, ऐसी कोई ना कोई बेहतरीन मैकेनिकल नॉलेज होगी जो पब्लिक प्रॉफिट की होगी। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करो और वीडियो को लाइक जरूर करें। थैंक यू सो मच।